नमस्कार दोस्तों, मैं पवन फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं पवन मेडिसिन में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत शानदार चीज़ लेकर आया हूं। एक ऐसा भाप का फार्मूला जिसे देखकर आप बच्चों के गले में कफ, चिकनापन, कैसी भी खांसी चल रही हो, बच्चे की खांसी रुक जाएगी। लेकिन इससे पहले आप मेरे को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए। दोस्त, ये इसका फार्मूला है बुडेसोनाइड निमुलाइजर। और ये एक ऐसा है भाप की मशीन में जैसे ही आप डालोगे 5 का पैकेट आता है। ज़्यादा महंगा नहीं है, थोड़ी महंगी है, 30 रुपये 25 रुपये की करीबन एक भाप आती है। लेकिन कैसा ही बच्चे को गले में चिकनापन हो, कैसा ही खांसी चल रही हो, सबसे अच्छा काम करता है छोटे बच्चों के लिए। बड़ों के लिए भी है, नंबर 1 रिजल्ट है। आप यूज करके एक बार जरूर देखें। धन्यवाद।